हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब हैरियत होंगे, फिटफाट होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक तो नहीं है। और आपको एक बात कहनी थी कि जो सा मेरा पहले चैनल बना हुआ था रईस वजीर, वो चैनल कुछ मोबाइल को मसला हो गया था, जिसकी वजह से वो चैनल मेरा ख़त्म हो गया था। जो कि उसकी यूट्यूब पर अभी भी वीडियोज़ हैं, लेकिन अब मैंने नया चैनल बनाया जिसका नाम पैरट वजीर सेटअप है। लेकिन सर्च करते वक्त आप रईस वजीर ही लिखेंगे। सर्च करते वक्त आप रईस वजीर ही लिखेंगे, जिसकी वजह से मेरे पैसे आ जाएंगे। आज से मैं नई वीडियो शुरू करूँगा। और जो से मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं वो इस वीडियो को देखें और ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। और आपको ये भी जानना था, जब हमने आखिरी वीडियो बनाई थी और उसके अंदर हमने फैनल आए थे, उनकी वीडियो बनाई थी। और चले आए आपको आज दिखा देते हैं। पहले जब तक चैनल ख़त्म हुआ था तो हमने कोई भी वीडियो नहीं थी बनाई, इसलिए आज हम बना रहे हैं। और कुछ मादी ने ब्रीड भी की है, वो भी दिखा देते हैं आपको। चलिए आए आपको दिखा देते हैं। माशाल्लाह से आप देख सकते हैं, ये पेयर एक बना हुआ है जो कि हमने कॉलोनी के अंदर डाला था। और ये मादी जब एग देती थी तो दूसरी मादियाँ आके तोड़ देती थी, और जिस वजह से हमने इसको केज में डाल दिया है। माशाल्लाह से ये भी अब दाना चुन कर रहे हैं और ये भी ब्रीड करेंगे। मादी जो कि बाक्स में जाती है, मादी बाक्स में जाना शुरू कर दिया उसने, तो माशाल्लाह से ब्रीड भी कर देगी। और एक हमारा ये ऊपर पेड़ है, ये नार बाहर है और मादी अंदर बैठी है बाक्स में, उसने ब्रीड की है। ये भी हम आपको दिखा देते हैं। चलिए हम आपको दिखाते हैं इसकी ब्रीड। माशाल्लाह से मादी जो है अंदर बाक्स में बैठी है। चलिए हम आपको दिखा देते हैं। माशाल्लाह से एक इधर बच्चा है, 3 अंडे पड़े हुए हैं और एक इधर बच्चा है। और ये माशाल्लाह से 3 बच्चे हैं और 3 ही एग पड़े हुए हैं। माशाल्लाह से मादी ने बहुत अच्छी ब्रीड की है। एक एग तो हमें फर्टाइल जो था एग नहीं सही लग रहा था, हमने चेक किया था, दूसरे माशाल्लाह से एग सही है। माशाल्लाह से ये आप मादी देख रहे हैं नॉर्मल वजीर की, ये हमारी घर की मादी है। या देखें इस पेयर में ये मादी निकली इसके अंदर से, और माशाल्लाह से वो बड़ी हो गई। मुझे नहीं था पता कि इसका पेयर किसके साथ बना हुआ था। पहले इसका पेयर इसके साथ बना हुआ था, ये जो सा बैठा हुआ इधर तोता नर बैठा हुआ है। फिर हमने ये एग्जीबिशन है, इसको एक केज में अलग कर दिया एक मादी के साथ, और फिर हमने इसको इसके अंदर जोड़ा, तो माशाल्लाह से इनने जोड़ा बना लिया है। तो देख सकते हैं आप, इन्हें जोड़ा बना लिया है। और मुझे अभी तक ये पता नहीं लग रहा कि ये मादी ने ये ब्रीड भी कर दिया है। अब ये नहीं पता कि इसने किस तोते से ब्रीड की है। अब इसके अंदर से नॉर्मल वजीर निकलेंगे बच्चे, यहाँ एग्जिब से निकलेंगे, ये अब हमें नहीं पता। अब देख सकते हैं अंदर 2 एग हैं। माशाल्लाह से इस मादी में पहली ब्रीड है, बहुत अच्छी इसने ब्रीड की है। और एक ये मादी ऊपर बैठी हुई है और ये रडाई का नार है, और ये भी जल्दी ब्रीड कर देंगे। और ये फैलो का नार बैठा हुआ है, इसके साथ मादी है नीचे। ये मादी मछली में जाना उसने शुरू कर दिया है। माशाल्लाह से अब सारे पेयर इधर बैठे हुए हैं। एक ये मादी बैठी है, इसका पेयर इस नर के साथ लगा हुआ है। माशाल्लाह सारे पेयर बन चुके हैं और ये भी जल्दी से ब्रीड करना शुरू कर देंगे। तो आज हमने आपको एक चैनल के बारे में बताया था, जो मेरा चैनल था। और इस वीडियो को देखिए, एंजॉय करिए। और हमने आपको कुछ थोड़ी सी प्रोग्रेस थी वो भी दिखा दी है। और हमारी वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए। जो उनके मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं वो भी इस वीडियो को देख कर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। फ़ी ईमानिल्लाह।